तो मैं कुछ पंगतियां जो है अपने इश्वर को अरपित करना चाहूंगी की मेरे फितरत में शुमार तेरी अदा हो जाए समझाना जरूर जब भी कोई खता हो जाए हम अनारी हैं अभी सब जानते नहीं बटक जाते हैं जितना जानते हैं उससे भी इसके बाद मेरी एक पोईट्री है हिंदी में मैं पानी की वो बून जो अपने राश्ते खुद बनाती हूं स्वतंत्र हूं आजाद हूं सिर्फ अपने मन की सुनती जाती हूं कभी शीतलता से ठहरी हुई तो कभी सैलाब बन बह जाती हूं ठोकर लगने पे छलकी जरूर तूटी नहीं हूं आगे बढ़ती ही जाती हूं ठक जाती हूं जब शाम अंधेरों में मिट्टी से हूं मिट्टी से ही मिलाती हूं आस्मा की छाओं के नीचे कुछ पल अपने बिदाती हूं उसकी उल्फतों के चर्चे राहों में करती जाती हूं तू विश्वास में मेरे तभी तो सफल हो पाती हूं लाख रोके कोई मुझे जो सही लगता इस दिल को वही निभाती हूं मैं पानी की एक बूंद जो अपने रास्ते खुद बनाती हूं धन्यवाद एक शायरी है कि नजर बख्षी, जुबां बख्षी, आहटे बख्षी अच्छा है कि दुनिया की हकीकत भी बख्षी बात ये जरूरी नहीं कि टूटा कौन बात ये है बावजूद मकाम पे पहुँचा कौन बदल जाने हूं बदल जाना था ये खुद को समार लेना था बदल जाना था ये खुद को समार लेना था इसलिए बंदों को दिल और अकल भी बख्षी तो वैसे तो हम सभी अपनी लाइफ में इमानदार रहना चाहते हैं लेकिन कभी कभी हमें समझोता करना पड़ता है अगर मतलब कोई आप्षन ना हो वन परसेंट भी आप्षन ना हो तो उस पे कुछ लिखाता है कि वाकिफ हूं मैं हर एक सच और जूट से मैंने खुद को बहलाना सीख लिया है बस जिन्दगी अब समझोता है कहकर यो खामोशी से सब छिपाना सीख लिया है एक पल में सब कुछ खो देना और पा लेना इस एहसास के बीच मैंने जीना सीख लिया है कभी कभी हम खुद से जूट बोलते हैं तो ये बहुत पुराना लिखा था मैंने दो-तिन साल पहले कि जुबाँ पर कुछ और खौबों में कुछ और हकीकत कुछ और खुद से बेइमानी का दौर पोयम है कि मैं आँखों से बेटा हुआ पानी लिखूंगी मैं उकते हुए सूरज की कहानी लिखूंगी है मुश्किल भरी जिन्दगी तो क्या मैं हक में जो है वो महरबानी लिखूंगी पत्ते जड़ते कुछ शाक से जिन्दगी की राहों में मैं बीज से विशाल तक की निशानी लिखूंगी धन्यवाद एक दोर होगा कि मैं बिल्कुल तूठी जाओंगी मैं हक में जो है वो महरबानी लिखूंगी धन्यवाद सुभी को